बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर मोहम्मद अयूब। आज का हमारा टॉपिक है कफ यानी खांसी। खांसी का मर्ज हर उम्र के अफराद के अंदर पाया जा सकता है। बच्चे और बूढ़े अफराद खांसी के मर्ज में ज़्यादा मुब्तला होते हैं। मौसम की तब्दीली और सर्दी के मौसम में खांसी का मर्ज ज़्यादा होता है। अभी हम इसकी वजूहात की तरफ आते हैं। सर्दी गर्मी का लगना, डस्ट यानी गर्दो गुबार के अंदर काम करना, ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल करना, गुर्दों की सोजश, मैदा के अंदर तेजाबियत का पाया जाना या मैदा की किसी खराबी का होना, खुराक की नाली, सांस की नाली और गले का खराब होना, फेफड़ों, जिगर और दिल के अमराज भी खांसी का सबब बनते हैं। अभी हम इसकी इलामात की तरफ आते हैं कि खांसी की इलामात क्या है। खुश्क खांसी भी होती है और बलगमी खांसी भी होती है। खुश्क खांसी में बलगम का इखराज नहीं होता, जबकि बलगमी खांसी में बलगम जो है वो खारिज होती है। अगर खांसी दायमी हो जाए, पुरानी हो जाए, तो ये कुछ दूसरे अमराज का सबब भी बनती है। मसलन हर्निया का मर्ज, बवासीर, दमा और टीबी के अमराज भी बना देती है। तो 10 से 15 दिन के अंदर खांसी को ख़त्म होना चाहिए। अगर ये पुरानी हो जाए तो फिर दूसरे अमराज का बायस बनेगी। भी हम इसके इलाज की तरफ आते हैं। खांसी हो तो केला और चावल ना खाए जाएं। मेडिकल स्टोर से बहुत शरबत मिलते हैं। ब्रोनोकॉल सिरप जो है ये खुश्क खांसी के लिए भी ठीक है और बलगमी खांसी के लिए भी ठीक है, क्योंकि सीने पे के ऊपर
जमी हुई बलगम को ये ब्रोनोकॉल सिरप निकालने का काम करता है। तो स्याह सिरप भी ठीक है। और शहद में काली मिर्च को पीसकर उसके अंदर मिलाएं और हथेली के ऊपर शहद और काली मिर्च को मिलाकर रखें और ज़बान से चाटने से भी अफाका होता है खांसी के अंदर। इसी तरह कहवा का इस्तेमाल करें, अदरक, नींबू, सौंफ, दालचीनी, काली मिर्च, मुलट्ठी और इलायची वगैरह डालें और इसमें गुड़ का इस्तेमाल करें कहवे में। इसी तरह गले के खराश हो, नज़ला ज़ुकाम हो, खांसी हो तो दूध में खसखस डालें और अच्छी तरह दूध को उबालें ताकि खसखस दूध के अंदर गल जाएं। तो ये पीने से भी खांसी, गले की खराश, नज़ला ज़ुकाम में आराम मिलता है। वस्सलाम, अल्लाह हाफ़िज़।